इस गेम को कहते हैं लिम्बो और असलियत में तो इस डंडे पे आग लगाई जाती है और फिर इसके नीचे से गुजरना होता है, वो भी गिरे बिना। हर एक राउंड के बाद रॉड को थोड़ा नीचे कर देते हैं जिससे ये और मुश्किल हो जाती है, खास करके लड़कियों के लिए। अब ये क्यों, ये आप समझ जाओ।